मेरे प्यारे बच्चों, हाउ आर यू ऑल? होप यू ऑल आर वेल। ओके माय डियर किड्स, हैव यू फिनिश्ड द नोट्स? ओके, फिनिश फास्ट। ओके, टुडे आई एम गोइंग टू रिवाइज द नोट्स। फिनिश द नोट्स एंड प्लीज़ वॉच द वीडियो एंड लर्न द नोट्स। ओके, आफ्टर लर्निंग डू होम टेस्ट ऑल्सो, करेक्ट इट यूर सेल्फ विद पेंसिल एंड टेक ए स्नैपशॉट एंड सेंड इट टू मी। ओके ओके, if you have any mistakes will come means you write that answers in 5 times and learn. Okay ma? Okay, can we continue? Okay, part now, Kabir ki sakhiyan. Kabir ki sakhiyan, this lesson I am going to teach you Hindi va Angrezi artho. Okay, both Hindi meaning also, Angrezi meaning, English meaning also will be coming for one word. You see, please listen carefully and learn. First one, sadhu. Sadhu, Hindi word, sajjan, monk. Okay, monk, saint and all we will say, na, sadhu, sajjan, monk. Gyan, jankari, knowledge. Okay, gyan, jankari, knowledge. Myan, तलवार रखने का घोष, शेत, विच द स्वॉर्ड इज कीपिंग न दैट ऑन ओनली म्यान. गारी, गाली, दैट इंग्लिश वर्ड आई फॉरगॉट टू टाइप हियर, अब्यूस. ओके, अब्यूस. ओके, आई विल शो यू गारी, गाली, अब्यूस, बोथ हिंदी वर्ड एंड इंग्लिश वर्ड यू शुड लर्न. फर्स्ट वन, साधु, सज्जन, मॉन्क. Learn with me, my dear kids. Sadhu, Sajjan, Monk. Gyan, Jankari, Knowledge. Myan, Talwar Rakhne Ka Khosh, Shet. Gari, Gali, Abuse. Okay? Then, Manuam. Manuam, Man, Mind. Okay? Another Hindi word also, it will be there in the center. Then, English word, okay? Don't confuse. Manuam, man, mind. Manuam, man, mind. Paum, paw, leg. Paw, leg. Paum, paw, leg. Duheli, dukh, painful. Duheli, dukh, painful. Duheli, dukh, painful. Bairi, shatru, enemy. Bairi, shatru, enemy. Once again, manuam, man, mind. Paum, paw, leg. Duheli, dukh, painful. Bairi, shatru, enemy. Okay, then prashna aur uttar. Sadhu ki jadi क्यों नहीं पूछना चाहिए, पूछनी चाहिए. साधु की जाति क्यों नहीं पूछनी चाहिए. वाई वी शुड नॉट आस्क द कास्ट ऑफ द पीपल्स. वाई वी शुड नॉट आस्क साधु की जाति, इसलिए नहीं पूछनी चाहिए क्योंकि वह चाहे किसी भी जाति का हो, हमें केवल उसके ज्ञान को प्राप्त करने का प्रयास करना चाहिए. इफ वी शुड नॉट आस्क द caste of the monk. Why? We should not ask which caste you are like that. We should not ask why. Because if he is in any caste even, we have to try to get the knowledge what he is having. Isn't it? If the teachers are teaching you, right? If whether you can ask which caste you are, ma'am. If you are in our caste only, you can teach us. Like, we should not say, like, whatever knowledge the teachers are giving, that we have to get it. We should not think about the caste, which caste that teacher is having. Isn't it like that? We should not ask the caste. Isliye nahi puchni chahiye, kyon ki, why? Because, vah chahe kisi bhi jadi ka ho. He belongs to any caste even. हमें केवल, we have to only उसके ज्ञान को प्राप्त करने का, for achieving his knowledge, for getting his knowledge, प्रयास करना चाहिए, try. We should try to get her knowledge or get his knowledge. Okay, we should not think about their
think about their caste. We should think only about their caste. Only think about their knowledge. Okay? Then, manushya ka man kaisa hona chahiye? How the mind of the people should be? How the human being's mind should be like this? How it should be? Manushya ka man sheetal, nirmal or shant hona chahiye. It will be soft, very cute and also पीसफुल होना चाहिए क्योंकि जिस मनुष्य का मन शांत और निर्मल होता है दोस हुज माइंड इज वेरी पीस एंड सॉफ्ट उसका कोई दुश्मन नहीं होता वो दे वॉन्ट बी हैविंग एनी एनिमी सभी उसमें स्नेह उससे स्नेह करते हैं एवरी वन विल लव दम इज़न्ट इट इफ यू आर टॉकिंग टू अदर्स इन ए वेरी पीसफुल माइंड वेरी सॉफ्ट कॉर्नर दे वी वॉन्ट बी हैविंग एनी enemies, right? Everyone will love us. We should not keep any harsh thing in our mind. We should be very peaceful. So our mind should be very soft, very cute and also very peace. In that, then only we will get friends. Everyone will love us. Isn't it? Manushya ka man sheetal, nirmal aur shant hona chahiye. Kyunki jis manushya ka man शांत और निर्मल होता है दोस्त हुज माइंड इज पीस एंड सॉफ्ट उसका कोई दुश्मन नहीं होता दे वॉन्ट बी हैविंग एनी एनिमीज सभी उससे स्नेह करते हैं एवरी वन विल लव दम इज़न्ट इट अंडरस्टूड माय डियर किड्स सो लर्न द नोट्स एंड ट्राई टू राइट इफ यू कैन प्लीज राइट ईच एंड एवरी क्वेश्चन फाइव टाइम्स इन योर रफ नोट एंड लर्न वेल एंड आफ्टर दैट write all the questions in a rough note then you try to write of your own then correct you write with pen everything and correct it with your pencil okay you are only correcting now so no problem you correct it with your pencil whatever mistake it is coming write that five times and learn okay ma understand and learn okay read and study while writing also read and write okay so we finished the 9th lesson 10th lesson we will learn later. So we are going to the another lesson. Have you liked cinema and all? How it came before the cinema, that previous and all the cinema, how it was? Any idea about you? Any idea? No idea, right? When beginning time and all, how the cinema first and all, it won't be the sound won't be there like that. It is telling the sound it won't be there first and all. Only that silent video only that ever something somebody will stand back and they will only say yes, there won't be any like what we will say silent it will be silent like it is he is going like that only they will say so there won't be any conversation and all so after that what happened when the cinema has started speaking that only we are going to study okay my dear kids take page number what is the page number new textbook I think page number is different from my textbook okay 52 53 54 62 I think part 11 जब सिनेमा ने बोलना सीखी जब सिनेमा ने बोलना सीखी अप ऑफ दैट यू राइट टुडेज डेट 1/2/2021 सोमवार राइट ऑन द अप ऑफ इट आई एम गोइंग टू रीड व्हाइल आई एम रीडिंग प्लीज लिसन केयरफुली ओके माय डियर किड्स वे सभी सजीव हैं सांस ले रहे हैं शत प्रतिशत बोल रहे हैं 78 मुर्दा इंसान जिंदा हो गए उनको बोलते बातें करते देखो देश की पहली सवाक्स फिल्म आलम आरा के पोस्टरों पर विज्ञापन के ये पंक्तियाँ लिखी हुई थी सी फर्स्ट टॉकिंग फिल्म इज आलम आरा ओके दैट इज़ द फर्स्ट टॉकिंग फिल्म द बिफोर पोस्ट बिफोर द फिल्म विल कम टू द थिएटर एंड ऑल दे विल कीप सम पोस्टर्स एंड ऑल राइट सो दे विल कीप राइट सम डायलॉग्स एंड ऑल ऑन दैट इज़ इट सो when the this first talking film Alam Aara came na that time that posters they have keep some advertisement what they have kept ve sabhi sajeev hain now they are alive sajeev means alive
सजीव मीन्स लाइव, सांस ले रहे हैं, दे आर टेकिंग ब्रीथ ऑल्सो मीन्स दे आर टॉकिंग, दैट ओनली शी ही इज टेलिंग इन दीज वर्ड्स. सो दोस दैट एडवर्टाइजमेंट इज टेलिंग दिस एंड ऑलवेज, सभी सजीव हैं, दे आर ऑल लाइव, सांस ले रहे हैं, दे आर टेकिंग ब्रीथ, शत प्रतिशत बोल रहे हैं, 100% दे आर टॉकिंग. शत प्रतिशत मीन्स 100%, 100% दे आर टॉकिंग. 78 मुर्दा इंसान जिंदा हो गए, 78 डेड पर्सन अलाइव, नाउ दे आर अलाइव. 78 डेड पर्सन, 78 मीन 78, मुर्दा डेड इंसान पर्सन जिंदा हो गए अलाइव, दे केम बैक. सो 78 मुर्दा इंसान मीन्स दैट नंबर ऑफ पर्सन इन दैट फिल्म आई थिंक. सो सो मेनी मुर्दा, सो मेनी 78 डेड पर्सन दे अलाइव. उनको बोलते बातें करते देखो, वाई हाउ दे आर टॉकिंग, हाउ दे आर स्पीकिंग, यू कम एंड सी. लाइक दैट एडवर्टाइजमेंट इट इज देयर. देश की पहली सवाक फिल्म, सवाक मीन्स टॉकिंग, बोलती. आलम आरा के पोस्टरों पर विज्ञापन, विज्ञापन एडवर्टाइजमेंट की ये पंक्तियाँ लिखी हुई थी. दीज आर द लाइन्स ऑफ दैट एडवर्टाइजमेंट. ओके, देन 14 मार्च 1931 की वह ऐतिहासिक तारीख भारतीय सिनेमा में बड़े बदलाव का दिन थी. सो दिस हैपन्ड ऑन व्हेन 14 मार्च 1931. सो दैट टाइम इट इज़ द वेरी हिस्टोरिकल डेट बिकॉज द चेंज विच केम फॉर इंडियन सिनेमा, चेंज केम फॉर बड़े बदलाव का दिन था. दैट वॉज द डे ऑफ ग्रेट चेंज ऑफ इंडियन सिनेमा. सो दिस इज द इन हिस्टोरिकल डेट, ऐतिहासिक तारीख, हिस्टोरिकल डेट इन इंडियन सिनेमा, दैट वन बिग चेंज केम ऑन दैट डे. सो दैट इज द हिस्टोरिकल डेट, 14 मार्च 1931. दैट डे ओनली द टॉकिंग सिनेमा हैज केम. इसी दिन पहली बार भारत के सिनेमा ने बोलना सीखा था. दिस डे ओनली आवर इंडियन सिनेमा हैज स्टार्टेड टॉकिंग. हालांकि वह दौर एक था जब मूक सिनेमा लोकप्रियता के शिखर पर था. हाउएवर दैट टाइम व्हाट हैपन, जब मूक सिनेमा, दैट साइलेंट सिनेमा वॉज पॉपुलर इन द पीक, इन ईवन इट इज साइलेंट ऑल्सो, दैट वॉज ऑन द पीक ऑन दैट टाइम, दैट वॉज पॉपुलर ऑन द पीक, इट वॉज ऑन द पीक पोजिशन, इसी लोकप्रियता पॉपुलैरिटी शिखर पीक, मूक सिनेमा साइलेंट सिनेमा. हालांकि हाउएवर वह दौर ऐसा था, दैट राउंड वॉज दैट टाइप, दैट टाइम वॉज लाइक दैट मीन्स दैट इवन द साइलेंट सिनेमा ऑल्सो वॉज इन द पीक ऑफ द पॉपुलैरिटी. पहली बोलती फिल्म जिस साल प्रदर्शित हुई उसी साल कई मूक फिल्में भी विभिन्न भाषाओं में मानी. पहली बोलती फिल्म जिस साल प्रदर्शित हुई, दैट व्हेन दिस फर्स्ट टॉकिंग फिल्म हैज डिस्प्लेड, व्हेन दिस फर्स्ट टॉकिंग फिल्म हैज डिस्प्लेड, उसी साल दैट सेम ईयर कई मूक फिल्में भी विभिन्न भाषाओं में मानी. सो मेनी साइलेंट साइलेंट फिल्म ऑल्सो हैज चेंज्ड इनटू डिफरेंट लैंग्वेजेस, विभिन्न भाषाओं में बनी, मगर बोलती फिल्मों का नया दौर शुरू हो गया था. बट द टॉकिंग टॉकिंग फिल्म हैज स्टार्टेड डिस्प्लेइंग. ओके, मगर बोलती फिल्मों का नया दौर शुरू हो गया था. दैट दैट बोलती फिल्म, दैट टॉकिंग फिल्म हैज स्टार्टेड डिस्प्लेइंग. सो दिस आर, दिस इज द फर्स्ट पैरा. ओके, हाउ व्हेन इट केम दैट फर्स्ट टॉकिंग फिल्म, 14 मार्च 1931, इसन्ट इट. सो it was in the high peak of that popularity, then even after this came, so everyone changed it into another languages also. Okay, then pahli bolti film aalam aara banane wale film kar the Ardeshir M. Irani. Who made this first talking film? Ardeshir M. Irani. One man named Ardeshir M. Irani has made this aalam aara first talking film. आर्देशर ने 1921-29 में हॉलीवुड की एक बोलती फिल्म शो बोट देखी. ही हैज सीन 1929 ही हैज सीन वन टॉकिंग फिल्म इन हॉलीवुड शो बोट. ही हैज सीन दैट ऑन एंड आफ्टर दैट व्हाट हैपन, उनके मन में बोलती फिल्म बनाने की इच्छा जगी. व्हेन आफ्टर सीइंग ऑन 1929 ही हैज सीन ऑन हॉलीवुड फिल्म Showbot. After seeing that only, he has, he, his mind also was wishing to
मेक वन टॉकिंग फिल्म। पारसी रंगमंच के एक लोकप्रिय नाटक को आधार बनाकर उन्होंने अपनी फिल्म की पटकथा बनाई। पारसी स्टेज वन, पारसी स्टेज वॉज रंगमंच स्टेज देयर वन पॉपुलर नाटक ड्रामा वॉज प्लेइंग दैट प्ले ऑन द बेसिस ऑफ दैट ड्रामा ही हैज रिटन हिज न्यू फिल्म्स स्क्रिप्ट। पटकथा मीन स्क्रिप्ट ही अकॉर्डिंग टू दैट Parsi stage one popular drama was happened that on the basis of that drama he made the script for the new film. इस नाटक के कई गाने जोम के तौर फिल्म में ले ली। दैट हाउ द सॉन्ग एंड ऑल वॉज प्लेइंग इन द ड्रामा दैट सेम ड्रामा ही यूज्ड इन दिस आज सच ही यूज्ड इन दिस सिनेमा ऑल्सो। एक इंटरव्यू में अर्देशर ने उस वक्त कहा था ऑन इंटरव्यू दैट अर्देशर हैज टोल्ड दैट हमारे पास कोई संवाद लेखक नहीं था, गीतकार नहीं था, संगीतकार नहीं था। फॉर विथ मी वी डोंट हैव एनी संवाद लेखक मीन्स डायलॉग राइटर। वी डोंट हैव एनी डायलॉग राइटर। गीतकार नहीं था। गीतकार मीन्स वॉट एनी सिंगर वॉज नॉट देयर। संगीतकार नहीं था। वॉट म्यूजिक डायरेक्टर वॉज नॉट देयर। इन सब की शुरुआत होनी थी। दिस एवरीथिंग दे हैव टू स्टार्ट इज़न्ट इट। एवरीथिंग ही वॉज ओनली बिकॉज साइलेंट फिल्म ओनली स्टिल ही वॉज टेकिंग। नाउ सडनली दे वेर टेकिंग द न्यू टॉकिंग फिल्म। सो दैट टाइम दे डोंट हैव एनी डायलॉग राइटर, दे डोंट हैव एनी सिंगर, दे डोंट हैव एनी म्यूजिक डायरेक्टर। इन सब की शुरुआत होनी थी। दैट एवरीथिंग दे वांट टू स्टार्ट। अर्देशर ने फिल्म के गानों के लिए स्वयं की धुनें सुनी। अर्देशर व्हाट ही हैज डन फॉर द सॉन्ग एंड ऑल ही मेड ट्यून्स फॉर दैट। स्वयं की धुनें, धुनें मीन्स ट्यून्स, ही ओनली मेड द ट्यून्स फॉर दैट। फिल्म के संगीत में महज 3 वाद्य तबला ओनली इन द फिल्म दैट फॉर म्यूजिक ओनली 3 वाद्य तबला ओनली थ्री इंस्ट्रूमेंट्स वेयर देयर। वाद्य मीन्स इंस्ट्रूमेंट्स। वाट आर द 3 इंस्ट्रूमेंट्स? तबला, हारमोनियम एंड वायलिन। ओनली दिस 3 इंस्ट्रूमेंट्स ओनली वॉज देयर का इस्तेमाल किया गया। ओनली दिस वॉज यूज्ड इन दिस सिनेमा फॉर द म्यूजिक। ओनली 3 इंस्ट्रूमेंट्स, तबला, हारमोनियम एंड वायलिन। ओनली यूजिंग दिस 3 इंस्ट्रूमेंट्स दे वेयर पुट म्यूजिक फॉर दिस फिल्म। आलम आराम संदीक संगीतकार या गीतकार में स्वतंत्र रूप से किसी का नाम नहीं डाला गया। इन आलमारा दे डोंट हैव इंडिविजुअली दे डिडंट कीप एनी म्यूजिक डायरेक्टर्स नेम्स और सिंगर्स बिकॉज दे डोंट हैव बिकॉज एवरीथिंग दे टुगेदर ओनली डूइंग। सो अर्देशर ने ओनली हैज मेड ट्यून्स फॉर द सॉन्ग। सो दे डिडंट कीप इंडिविजुअली एनी पर्सन्स नेम फॉर एनी म्यूजिक डायरेक्टर और सिंगर्स नेम। इस फिल्म में पहले पार्श्व गायक बने डब्ल्यू एम खान नेम्ड ऑन सिंगर ओनली बिकेम द प्लेबैक सिंगर ऑफ दिस फिल्म। पार्श्व गायक मीन्स प्लेबैक सिंगर। सो डब्ल्यू एम खान ओनली बिकेम द प्लेबैक सिंगर ऑफ दिस फिल्म। पहला गाना था दे दे खुदा के नाम पर प्यारे अगर देने की ताकत है। दिस इज़ द फर्स्ट सॉन्ग। वट इज़ द फर्स्ट सॉन्ग? दे दे खुदा के नाम पर प्यारे अगर देने की ताकत है। So that is the first song he has seen. So this song only they have kept in the film. What is which is the first film? First talking film? Alamara. Who made that one? Ardeshir Emirani, right? Who whether he have any Sangeetkar, Geetkar, any or Samvad Lekak was there? No. Who was the Parshu Gayak? W. M. Khan. Understood, my dear kids? So you learn. This read the lesson, read properly and read, record it and send it to me. Okay, my dear kids? That's all for today. Dhanyavaad, mere pyare bachon.